أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Dear students, Assalamu alaikum. Welcome to this session of yours. This is the fourth lesson of your textbook and its title is End of Term, written by David Deshis. عزیز طلبہ، اس نئے سیشن میں خوش آمدید. یہ ہمارے کام کا چوتھا سبق آپ کی کتاب میں سے، تو آج ہم اس کی ٹیکسچوئل ریڈنگ کا آغاز کریں گے. بہت خوبصورت لیسن ہے، زبردست آرٹیکل ہے تعلیمی موضوع پر. پھر پچھلا جو گزشتہ آرٹیکل تھا وہ بھی ایک تعلیمی موضوع پر تھا، یہ بھی تعلیمی موضوع پر ہے اور بہت ہی خوبصورت انگریزی یہاں آپ کو پڑھنے کو ملے گی. لینگویج کے اعتبار سے بھی بہت خوبصورت ہے اور اپنے کنٹینٹ کے اعتبار سے بھی بہت خوبصورت مضمون ہے، آرٹیکل ہے. تو آئیے اپنے کام کا آغاز کرتے ہیں. ڈیئر اسٹوڈینٹس، ڈیوڈ ڈیشیز واز اے ویری رینونڈ فیمس انگلش رائٹر، کریٹک، نوبلسٹ، شارٹ اسٹوری رائٹر، ایسےسٹ. And this end of term essay has been written by this famous renowned English writer. This is an autobiographical essay. Autobiographical essay بیٹے ایسے مضمون کو کہتے ہیں جس میں مصنف جو ہے، لکھنے والا جو ہے، تحریر کنندہ جو ہے، رائٹر جو ہے، وہ اپنی خود نوشت سوانح حیات جو ہے وہ پیش کرنے کی کوشش کرتا ہے، اپنی زندگی کی کہانی کو خود سے بیان کرنے کی کوشش کرتا ہے. ریلیٹس دا اسٹوری آف ہز لائف ہم سیلف، دس از آٹوبیوگرافیکل. یہ مضامین بھی ہوتے ہیں، یہ کہانیاں بھی ہوتی ہیں، ناول بھی ہوتے ہیں، تو اس کی تحریر کی مختلف شکلیں ہو سکتی ہیں. ان وچ دا آتھر ریکالز دا ڈیز آف ہز اسکول لائف، اپنے اسکول کے زمانے کو یاد کرتا ہے. ہی ایکسپریسز ہز فیلنگز اینڈ میموریز regarding the holidays while criticizing the rigorous and boring school system. وہ اپنے جذبات و محسوسات اور وہ جو ماضی کی یادیں ہیں اسکول کے ہالیڈیز کے بارے میں، ان کو یاد کرتا ہے بڑے خوشگوار انداز میں، جبکہ ساتھ ہی ساتھ جو ہے بڑے دھیمے لہجے میں اسکول سسٹم کا جو بوریت والا اور انتہائی سخت قسم کا، مشکل، ہارڈ قسم کا، لیبوریس قسم کا، rigorous جو کام ہے اس کو، نظام کو بھی تھوڑی تنقید کا نشانہ بناتا ہے. ہی ریکالز دا ہالیڈیز ایز دا پیریڈ آف فیلیسٹی، دیٹ از ہیپینیس اینڈ جوائے. یہ دور جو ہوتا ہے بچوں کے لیے، چھٹیوں کے دن جو ہوتے ہیں، وہ بڑا ایک ایسا دور ہوتا ہے، چھوٹا سا مختصر سا دورانیہ. دے فیل ویری ہیپی، چائلڈ لائک جوائے کے ساتھ اس کو اس نے ڈیپکٹ کرنے کی کوشش کی ہے. ہی فرینکلی ٹاکس اباؤٹ ہز پاورٹی in childhood and describes those desires that remained unfulfilled due to his poverty. بڑے ہی فرینک دلی کے، اس نے فراخ دلی کے ساتھ جو ہے اپنے بچپن میں اپنی جو ہے وہ غربت کا اظہار کیا ہے، اور وہ خواہشات، وہ تمنائیں جو اس کی بچپن میں سیراب نہ ہو سکیں، پوری نہ ہو سکیں، ان خواہشات کا جو ہے وہ ذکر بھی ساتھ ساتھ کیا ہے، جن میں سے خاص طور پر جیسے بچے ٹافیز کے شوقین ہوتے ہیں، آئس کریم کے شوقین ہوتے ہیں، تو وہ بیچارے کے پاس اتنے پیسے بھی نہیں ہوتے تھے کہ وہ اپنی یہ چھوٹی چھوٹی خواہشات جو ہیں ان کو پورا کر سکے. دا رائٹر پوزیسز ریمارکیبل میموری، اس کی تحریر سے اندازہ ہوتا ہے کہ اس کی یادداشت بڑی زبردست ہے. ظاہر اس نے مضمون یہ بڑی عمر میں آ کے لکھا ہے. And tells even the minute details of bygone days. گزشتہ دن جو ہیں، ماضی جو ہے اس کا، ان کی چھوٹی چھوٹی تفصیلات اس نے بڑی خوبصورتی سے جو ہیں پروئی ہیں. تو بیٹے یہ مضمون جو ہے، یہ ایک تعلیمی مضمون ہے، تعلیمی موضوع پر ایک مضمون ہے جس کے اندر مصنف جو ہے اپنی ذاتی زندگی کے واقعات کا حوالہ دیتے ہوئے ہمیں جو ہے وہ بڑے ہی خوبصورت انداز میں نظام تعلیم، اسکول کے سسٹم اور اس کے دورانیاں، کیسے پڑھائی کیسے ہوتی ہے، اور بچے جو ہے وہ اس پڑھائی کی طرف اور اس اسکول سسٹم کی طرف بچوں کی کیا سوچ ہوتی ہے، اور بچے جو ہے وہ چھٹیوں کو کیسے جو ہے وہ انجوائے کرتے ہیں، اور ان کی چھوٹی چھوٹی جو دیرینہ اور
ख्वाहिशात होती हैं वो कैसे जो है वो बच्चे उनको परसू करते हैं, ये सारे मौजूआत को उसने बड़ी खूबसूरती से अपने ज़ाती हवाले से विद द एग्ज़ाम्पल ऑफ हिज ओन लाइफ उसने जो है वो हमारे सामने पेश किया है। डियर स्टूडेंट्स, द टेक्स्ट ऑफ द एसे स्टार्ट्स फ्रॉम हियर। इट इज़ इन फर्स्ट पर्सन एज इट इज़ एन ऑटोबियोग्राफिकल एसे। अजीज़ तलबा, हमारी टेक्स्ट का यहाँ से आगाज़ होता है, ये फर्स्ट पर्सन सिंगुलर नंबर में है इस सारा मज़मून, क्योंकि ये मुसन्नफ़ ने इसको ऑटोबियोग्राफिकल टोन के साथ अपनी ज़ाती ज़िंदगी के वाक़यात को, बचपन के वाक़यात को यहाँ बयान किया है। लेट अस स्टार्ट। आई बिलीव अ स्कूल टीचर रोट अ बुक सम ईयर्स अगो विद द टाइटल फ्राइडे थैंक गॉड। मेरा ख़्याल है कि एक स्कूल टीचर ने कुछ अरसा कबल, मैंने ये किताब मेरी नज़र से गुजरी, मैंने देखी, लिखी थी, जिसका उन्वान था शुक्र है खुदा का जुमा का दिन आया। दैट फ्रेज एक्सप्रेसेस परफेक्टली माई एटीट्यूड टू द अराइवल ऑफ द वीकेंड। आगे उसने उसकी तशरीह कर दी है ताकि पढ़ने वाले जो हैं उन्हें अंदाज़ा हो सके। रिमेंबर जनरल पीपल, याद रखें बेटे कि ये जो कंट्रीज़ हैं यूरोपियन कंट्रीज़, इधर जो है हफ्ते में दो छुट्टियां जो है वो हफ्ता और इतवार, तो वहाँ जो है वीकेंड जो है वो दो दिन का होता है, हमारे एशिया में आपको पता है एक दिन की छुट्टी होती है। तो दैट फ्रेज़ एक्सप्रेसेस परफेक्टली माय एटीट्यूड, तो ये जो जुमला है ये इजहार करता है दुरुस्त तौर पर मेरा रवैया टू द अराइवल ऑफ द वीकेंड, के हफ्ते की इंजाम जो है, हफ्ते का इख्तिताम जो है उसकी आमद पर मेरे रवैये को पूरी तरह से खोल कर जो है वो इसका इजहार करता है। ये फ्रेज़, ये टाइटल, ये उन्वान, ये जो ऊपर उसने मज़मून बताया है किताब का मज़मून, कि भाई किताब का उन्वान था फ्राइडे थैंक गॉड, तो ये जो टाइटल था ये मेरे जज्बात जो हैं, मेरा रवैया जो था किसी स्कूल के तलीमी दौरानिए के दरमियान आ जाने वाला ये जो हफ्तावार छुट्टियां होती थी दो, उनकी तरफ जो है वो मेरे रवैये को पूरी तरह से उनका इजहार करता है। ड्यूरिंग टर्म टाइम, जब क्लासेस चल रही होती थी, स्कूल का काम मुकम्मल जारी होता था, व्हेन आई वाज ए स्कूल बॉय, जब मैं स्कूल का एक तालिब इल्म था, द डेली ग्राइंड ऑफ स्कूल, ये शुरू में देखिए बच्चे कैसे महसूस करते हैं स्कूल के काम को, छोटे छोटे टुकड़ों में उसने बड़ी खूबसूरती से बयान किया है। द डेली ग्राइंड ऑफ स्कूल विद इट्स अबंडेंट होमवर्क, इट्स फियर्स कॉम्पिटिशन, द सेंस ऑफ नेवर बीइंग एबल टू रिलैक्स प्रेस्ड हैवीली अपॉन मी इन स्पाइट ऑफ द फैक्ट दैट आई ऑफ्टन इंजॉयड द एक्चुअल क्लासरूम वर्क। द डेली ग्राइंड ऑफ स्कूल, स्कूल के काम का रोज़मर्रा का बोझ, ग्राइंड लफ्जी मतलब बेटे पीसना, जिसे हमने ग्राइंडर वगैरह आपने नाम सुना हुआ है लफ्ज़, तो रोज़मर्रा स्कूल के काम का रोज़ का बोझ विद इट्स अबंडेंट होमवर्क, और इसका वो भारी भरकम होमवर्क बेहद ज़्यादा अबंडेंट, इट्स फियर्स कंपटीशन, और इस तालीमी माहौल के अंदर पाया जाने वाला वो शदीद मुकाबले का एहसास, द सेंस ऑफ नेवर बीइंग एबल टू रिलैक्स, और ये एहसास जो मुसलसल लगातार असाब पर सवार रहता है कि हमें तो कभी सुकून नहीं मिलेगा, कभी आराम करने का मौका नहीं मिलेगा, प्रेस्ड हैवीली अपॉन मी, ये सारी चीज़ें बहुत ज़ोरदार तरीके से हैवीली भारी भरकम अंदाज में मेरे ऊपर सवार रहती थी, इन स्पाइट ऑफ द फैक्ट, इस हकीकत के बावजूद, दैट आई ऑफ्टन इन्जॉयड द एक्चुअल क्लासरूम वर्क, कि मैं अक्सर जो था वो जो क्लासरूम का काम होता था, पढ़ाई जिसे हम कहते हैं आम लफ्ज़ों में अपनी ज़ुबान में, क्लासरूम की पढ़ाई जो होती थी उसको मैं लुत्फ़अंदोज़ होता था उससे, यानी ही वाज़ नॉट ए बैड स्टूडेंट, ही वाज़ ए गुड स्टूडेंट। तो बेटा ये जो फियर्स कॉम्पिटिशन है ये मस्बत मुकाबले की तरफ इशारा है, स्टूडेंट के दरमियान एक मस्बत कॉम्पिटिशन, तालीम दर हकीकत मस्बत मुकाबला ही जो है वो बच्चों में पैदा करती है, और वो अपनी परफॉर्मेंस को बेहतर से बेहतर करने की कोशिश करते हैं, अपने फेलोज से, अपने क्लासमेट से आगे निकलने की कोशिश करते हैं ताकि अपने कैरियर को और ज़्यादा जो है वो बेहतर कर सकें। तो ये सारी जो है ना महसूसात एक तालिबे इल्म की इब्तदाई सतह पर
स्कूल में, उनको उसने बड़ी खूबसूरती से एक जुमले में समो दिया है कि स्कूल का रोज़मर्रा का भारी भर काम, बोझल काम, एक ऐसे लगता था जैसे उसे पीसा जा रहा है इसमें, इसका बहुत ज़्यादा होमवर्क जो स्कूल टीचर्स दे देते हैं, और इसका वो शदीद मुकाबले का समा, और ये एहसास कि इस रूटीन से तो कभी निजात नहीं मिलेगी, कभी सुकून नहीं मिलेगा, ये सारी चीज़ें कभी कभी मेरे असाब पर सवार हो जाती थी, बोझल बन जाती थी, मेरी तबीयत को बोझल कर देती थी। हालांकि मैं कोई ऐसा निकम्मा तालिब इल्म तो नहीं था, अक्सर क्लासरूम वर्क से इंजॉय भी करता था। वेकिंग अप इन द मॉर्निंग विद द नॉलेज दैट वन सिंपली हैड टू गेट आउट ऑफ बेड, सुबह सवेरे बिस्तर से तुलू होना, निकलना, जागना, इस शऊर के साथ, यहाँ नॉलेज जो है वो शऊर के लिए आया है, इस बात के जानने के साथ, इलम होने के साथ, कि हमें जो है ना महज बस बिस्तर से अब निकलना ही है, इसके बगैर चारा नहीं है, सिंपली हैड टू गेट आउट ऑफ बेड। सुबह सवेरे रोज़ जागना इस एहसास के साथ, इस शऊर के साथ कि बस हमें अब बिस्तर से निकलना ही है, मजबूरी है, दैट देयर वाज नो पॉसिबिलिटी ऑफ टर्निंग ओवर फॉर एन एक्स्ट्रा डोज। ये ज़रा बच्चों के एहसास को उसने गहराई में जाके बयान किया है कि बिल्कुल कोई मौका नहीं होता था, अमकान नहीं होता था कि बंदा जाए वो एक और करवट ले ले टर्निंग ओवर, कि ज़रा थोड़ा सा और उंगले, एक्स्ट्रा डोज, थोड़ा सा और जो है वो नींद। सुबह सवेरे आपको पता वैसे ही बंदे पर हावी होती है और बच्चों पर तो और ज़्यादा हावी होती है। तो ये उस सूरत हाल का जो है जिक्र कर रहे हैं मुसन्निफ़। एंड सीइंग द आर्स ऑफ स्कूल स्ट्रेचिंग अहेड, और फिर ये देखना, तसव्वुर करना कि स्कूल के औकात जो हैं वो आगे अभी पता नहीं फैले हुए हैं समंदर की तरह से, वाज ए डिसमेल एक्सपीरियंस, ये बड़ा ही नाखुशगवार, उदास कर देने वाला एक तजर्बा होता था, स्पेशली ऑन अ मंडे मॉर्निंग, ख़ास तौर पर जब हमें दोबारा दो छुट्टियां एंजॉय करने के बाद हफ्ते और इतवार की, ख़ास तौर पर जब मंडे को सुबह दोबारा तैयार होकर जाना होता था, तो इट वाज़ वेरी हार्ड, तो बड़ा मुश्किल दिक्कत पेश आती थी। ये बड़ी खूबसूरती से जैसे सुबह सवेरे वो वाइनिंग स्कूल बॉय नहीं होता, शिकायतें करता हुआ बच्चे को वालदैन बड़ी ज़बरदस्ती स्कूल तैयार करके भेजते हैं, ये वो वाली सूरत हाल जो है हमारे मुल्क में, तो आपको पता है छोटे बच्चों को बाकायदा देसी वालदैन जो हैं वो छतरौल करके तैयार करके घर से स्कूल छोड़ के आते हैं। तो बहरहाल वहाँ जो है वो छतरौल का चूँकि तसव्वुर नहीं है ना, वो पुलिस पकड़ लेती है, तो बहरहाल वो बच्चों को फिर भी वो वालदैन सख्ती से बातों बातों में उठाते हैं, ज़बरदस्ती शेक करते हैं, उठा कर उनको तैयार होने में मदद देते हैं, और इस तरह से वो बच्चे जो हैं दे आर फोर्स टू गो टू स्कूल रादर, तो उन्हें जाओ स्कूल जाना ही पड़ता है किसी न किसी तरह, हालांकि जी नहीं चाह रहा होता है। डियर स्टूडेंट्स, सम ऑफ द इम्पोर्टेंट वर्ड्स फ्रॉम दिस सेक्शन ऑफ द लेसन, वीकेंड, हफ्ते का इख्तिताम, अंजाम, जब दो छुट्टियां होती हैं, वकेशन या हॉलीडेज यू मे से, टर्म सबक में बेटे ये स्कूल टर्म के लिए आया है, जैसे सेशन जिसे आप कह देते हैं या अपना सेमेस्टर कह देते हैं, पीरियड ऑफ पीरियड कह दें, टाइम कह दें, टेन्योर कह दें, ग्राइंड किसी किस्म का चोर, टॉयल लेबर, फियर्स इंतहाई सख्त किस्म का, शदीद किस्म का, वायलेंट टाइप, फिरोशियस जिसे आप कहते हैं अपने इंग्लिश में, कंपटीशन मुकाबले का एहसास, राइवलरी रेस, हैवीली बेहद ज़्यादा, डीपली सीरियसली, स्ट्रेचिंग स्प्रेडिंग फैला हुआ आगे, खींचना, वैसे लफ्जी मतलब आपको पता है स्ट्रेच, ऐसे किसी चीज़ को जैसे हम किसी रबर को स्ट्रेच करते हैं ऐसे, वाइडनिंग एक्सटेंडिंग, डिसमेल बड़ा ही अफसुरदा कर देने वाला, ग्लूमी मिजरेबल, ग्लूमी किस्म का, सोरोफुल। Dear students, the writer continues his explanation and elaboration of the feelings of his childhood during his school boy days. बेटे यहाँ मुसन्निफ़ ने अपने वो जो महसूसात हैं बचपन के
स्कूल डेज के उनको बयान किया है और पिछले हिस्से के साथ ये मुंसलिक हिस्सा है, यकीनन उसका उसी का पोर्शन है। वी हैड अ मेड वंस, एक बार का जिक्र है, मुझे याद पड़ता है कि हमारे घर में एक नौकरानी हुआ करती थी, मेड सर्वेंट, हु वुड क्लाइम, जो ईच मॉर्निंग, हर सुबह जो सीढ़ियाँ चढ़ के ऊपर आया करती थी हमारे कमरे में, विद ग्रिम स्टेप्स, बड़े भारी कदमों के साथ। ग्रिम स्टेप्स, ग्रिम लफ्जी मतलब सीरियस होता है, लेकिन यहाँ भारी भरकम, हैवी स्टेप्स, अप टू द एटिक फ्लोर, लकड़ी का फर्श घर, ये आपको पता है लकड़ी के घरों की अक्सरियत होती है, दे यूज़ वुड टू मेक देयर हाउसेस, तो लकड़ी के फर्श पर चलती हुई वो ये सीढ़ियों, लकड़ी की सीढ़ियाँ हैं, या वो दूसरी वाली है ना, ये वाली नहीं, ये जिनसे हम ये मजदूर वगैरह काम करते हैं, ये दूसरी लकड़ी की सीढ़ियाँ, तो वुडन फ्लोर पर वो चलती हुई जब भारी कदमों से हमारे कमरों की तरफ आती थी, वेयर लाइनल एंड आई स्लेप्ट, जहाँ मैं और मेरा भाई जिस कमरे में, लाइनल उसका भाई है, सो रहे होते थे, इन वन बेडरूम, एक कमरे में, एंड माई लिटल सिस्टर सिल्विया इन अनदर, और मेरी बहन छोटी जो है वो सिल्विया दूसरे कमरे में सो रही होती थी, एंड अनाउंस इन डीप फ्यूनरल टोन्स, और आकर वो ज़ोरदार तरीके से, वो जो नौकरानी होती थी वो ऐलान करती थी भारी आवाज़ में, गहरी घनी आवाज़ में, फ्यूनरल टोन्स, बड़ी मातमी लबो लहजे के साथ, गमज़दा दुखी किस्म का भारी लहजा, फ्यूनरल दुखी कर देने वाला, जैसे गुरु रहा हो, लाइनल डेविड सिल्विया टाइम, उठो भाई बचो, वक्त हो गया है उठने का। आई यूज टू लाई वेटिंग फॉर दैट ओमिनस ट्रीड ऑन द अनकारपेटेड एटिक स्टेयर्स, अब ये ज़रा मजाहिया अंदाज में एक फ्रेज के ज़रिए से उसने अपने उस एहसास को, बचपन के एहसास को हम तक कन्वे करने की कोशिश की है। आई यूज टू लाई, मैं अक्सर जो था आदि था कि लेटा रहूं, वेटिंग फॉर द दैट ओमिनस स्ट्रीट, अगरचे मैं कई बार जागा हुआ होता था, लेकिन मैं लेटा रहता था, इंतज़ार में रहता था कि वो मनहूस जो कदमों की चाल है, ओमिनस, वो मनहूस लानती, ओमिनस ट्रीड वॉक गेट, वो कदमों की आवाज़ जो है वो मनहूस उसकी नौकरानी की, ऑन द अनकारपेटेड एटिक स्टेयर्स, लकड़ी की सीढ़ियों पर, वो कल बग़ैर कलीन के जो लकड़ी की सीढ़ियाँ थी उन पर आने वाली वो मनहूस पैरों की आवाज़ का मैं इंतज़ार किया करता था, जानबूझ के लेटा रहता था कि उस मनहूस आवाज़ को, ज़रा पैरों की आवाज़ को आ लेने दो, वो जो चाप जिसे हम उर्दू में कहते हैं, पैरों की चाप, तो जब तक वो सुनाई नहीं देती थी मैं अक्सर उठता नहीं था, लेटा रहता था कि उस मनहूस को ज़रा आ लेने दो। एंड द वॉइस इट हेराल्डेड, और वो जो आवाज़ साउंडेड इन माई ईयर्स, वो जो आवाज़ पैदा होती थी उसके कदमों से, वो मेरे कदमों कानों में गूंजती रहती थी, साउंडेड इन माई ईयर्स, यहाँ साउंडेड जो है बेटे एको के लिए यूज़ किया गया है, गूंजना, हेराल्डेड पैदा करना, प्रोड्यूस के मानी में है यहाँ, लाइक ए समन्स टू डैमिनेशन, तो वो आवाज़ मुझे ऐसे महसूस होती थी अपने कानों में गूंजती हुई, जैसे जहन्नम से बुलावा आ गया हो, फरिश्ते जो हैं वो लेने आ गए हैं, क्या हो भी तुम्हें जहन्नम की तरफ जाना है, समन्स बुलावा, वैसे कानूनी बुलावे को कहा जाता है, डैमिनेशन हेल। तो बेटे ये जो है वो एक छोटे बच्चे के महसूसात हैं कि मैं अक्सर जो है वो इस इंतज़ार में लेटा रहता था कि वो उसकी नौकरानी के कदमों की मनहूस चाल जो है उसकी आवाज़ लकड़ी के फर्श पर जो है वो सुनाई दे, और ये आवाज़ जो है मुझे ऐसे लगती थी अपने कानों में गूंजती हुई कि जैसे ये जहन्नम का बुलावा आ गया हो। द एंटीसिपेशन वॉज ऑलवेज वर्स दैन द रियलिटी, इस बात का एहसास, कब कबल जान लेना, एंटीसिपेशन पहले से जान लेना किसी चीज़ को, एप्रीहेंड कर लेना, वॉज ऑलवेज वर्स दैन, ये जो इसका एहसास होता था कि मैं पहले ही इसको महसूस कर लेता था वो ज़्यादा जो था वो बदतर था असल हकीकत से, कि स्कूल जाने से ज़्यादा ये बदतर हकीकत थी। आई डू नॉट रिमेंबर एवर बीइंग स्पेशली अनहैप्पी इन क्लास, मुझे नहीं याद है कि मैं ख़ास तौर पर कभी अपने क्लासरूम में, अपने कमरे जमात में कभी नाखुश रहा हूँ। बट द ऑप्रेसिव वेट ऑफ द नॉलेज ऑफ ए फुल डेज स्कूल अहेड, लेकिन ये बोझल कर देने वाला जो बोझ होता था, ऑप्रेसिव तबीयत पर जोर डालने वाला, जाबराना किस्म का, ऑप्रेस लफ्जी मतलब दबाने को कहते हैं किसी चीज़ को, प्रेस से ओप्रेसिव, वेट ऑफ द नॉलेज ऑफ अ फुल डेज स्कूल अहेड,
कि सारे दिन का काम जो है वो अभी आगे पड़ा है, ये एहसास भारी भर काम काम का रिमेन्ड ए करेक्टरिस्टिक सेंसेशन ऑफ माई चाइल्डहुड, ये रही एक ख़ास किस्म का एहसास मेरे बचपन का, एंड डिसअपियर्ड ओनली आफ्टर आई हैड लेफ्ट स्कूल, और ये मेरे दिल से मेरे जहन से सिर्फ उस वक्त गायब हुआ जब मैं स्कूल से फारग हो गया, जब स्कूल मैंने छोड़ दिया एंड एंटर्ड द यूनिवर्सिटी, और जब मैं यूनिवर्सिटी में दाखिल हुआ वेयर द स्मॉलर नंबर ऑफ क्लासेस टू बी अटेंडेड, यहाँ अट्रैक्शन और अच्छी है कि यहाँ थोड़ी तादाद में क्लासेस अटेंड करनी हैं, एंड द फ्रीडम ऑफ द स्टूडेंट टू कम एंड गो, और ये तालब इलम की आज़ादी के वो जब जी चाहे आए जब जी चाहे चला जाए। मेंट ए कम्प्लीटली न्यू काइंड ऑफ एकेडमिक वर्ल्ड, मेरे लिए ये एक बिल्कुल नई दुनिया थी, मुकम्मल तौर पर एक नई दुनिया थी, तालीमी दुनिया। टू वेक अप ऑन ए थर्सडे मॉर्निंग टू फील द एंड ऑफ द वीक एंड ऑलरेडी लाइंग अहेड, फ्राइडे मॉर्निंग वॉज पॉजिटिवली रोज कलर्ड। देखें ये बड़े ज़बरदस्त एहसासात को बयान करने वाले सेंटेंसेज हैं, और अंग्रेज़ी बहुत खूबसूरत है, देखें लैंग्वेज का जो स्ट्रक्चर है वो बड़ा प्यारा है। टू वेक अप ऑन ए थर्सडे मॉर्निंग, कि भाई बंदा जुमेरात के दिन जहाँ वो सुबह सवेरे उठे, टू फील द एंड ऑफ द वीक, के बंदा ये महसूस करे कि भाई ये हफ्ते के इख्तिताम जो है वो आ गया है, ऑलरेडी लाइंग अहेड, आगे जाना जी हफ्ते का इख्तिताम आ गया है और छुट्टियाँ माशाल्लाह आने वाली हैं। फ्राइडे मॉर्निंग वाज पॉजिटिवली रोज कलर्ड, और क्या बात है, ये जुमे की जो सुबह है वो तो ख़ास तौर पर जो है वो ऐसे गुलाब रंग होती थी, बड़ी खुशगवार होती थी, रोज़ कलर्ड बड़ी खुशगवार होती थी, तो बड़ा मज़ेदार ये सुबह होती थी। डियर स्टूडेंट्स, सम ऑफ द इम्पॉर्टेंट वर्ड्स फ्रॉम दिस सेक्शन ऑफ योर एसे, ग्रिम वेरी सीरियस हैवी ओमिनस थ्रेटनिंग मनहूस किस्म के वार्निंग देते हुए, ट्रीड वॉक गेट अटैक वुडन हेराल्डेड सिग्नल्ड, ये इशारा करना पैदा करना प्रोड्यूस के मानी में, समन्स कॉल जैसे, डैमिनेशन हेल एंटीसिपेशन एक्सपेक्टेशन पहले से जान लेना, ऑप्रेसिव वेरी क्रूअल दबा देने वाला जालमाना, सप्रेसिव जिसे हम कहेंगे अपने इसके सिनोनिम के तौर पर, ऑप्रेसिव सप्रेसिव करैक्टरिस्टिक मखसूस टिपिकल, सेंसेशन फीलिंग एहसास रोज कलर्ड वेरी प्लेजेंट इंजॉइंग इंजॉयबल। द लास्ट पीरियड एज ईच ऑफ अवर लेसन्स वॉज कॉल्ड ऑन अ फ्राइडे, वट एवर द सब्जेक्ट हैड इट्स स्पेशल हैप्पी फ्लेवर ऑफ द एंड ऑफ द वीक, आखिरी पीरियड जैसा कि हमारे हर सबक के इख्तिताम को कहा जाता था ऑन अ फ्राइडे, ख़ास तौर पर जुम्मे के दिन जो आखिरी पीरियड होता था, वट एवर द सब्जेक्ट जो भी आखिरी मजमून हम पढ़ रहे हों, हैड इट्स स्पेशल हैप्पी फ्लेवर, तो उसका एक अपना ही ख़ास मज़ा होता था ऑफ द एंड ऑफ द वीक, कि जी अब हफ्ते तक का इख्तिताम आ गया, ये यानी एक इशारा होता था कि हफ्ते का इख्तिताम आ गया है, आखिरी पीरियड है आज, तो अंदर ही अंदर दिल जो है वो उछलता कूदता था। एंड वन वॉक्ड होम फ्रॉम स्कूल ऑन ए फ्राइडे आफ्टरनून, और बंदा जो है एक तालब इलम जो है एक छोटा सा नन्ना सा बच्चा जो है जो स्कूल गोइंग है वो घर की तरफ ऐसे लहराता हुआ चल के आता था एक जुमे की सुपहर को, हाउएवर मच होमवर्क हैड बीन असाइंड फॉर मंडे, ये साथ थोड़ी सी उसने तनकीद भी कर दी है कि अगरचे असाज़ा इकराम भी जालम थे तो वो ये करते थे कि ये दो छुट्टियां जो थीं उनके दरमियान में हमें वेला नहीं रहने देते थे, और घर का काम जो था वो मंडे के लिए कितना सारा जो थे वो लिख के दे देते थे कि ये बेटे मुकम्मल करके लाना है, विद द ट्रीड ऑफ एन एस्केप्ड प्रिजनर। तो इस चाल के साथ ये स्टूडेंट जो हैं वो ख़ासतौर पर अपना जिक्र करता है कि मैं तो इस तरह से आया करता था जैसे जो है कोई मुजरम जो है कैदी जो है वो जेल से जेल तोड़कर फरार होकर जो है वो वहाँ से आया हो, इस तरह की चाल के साथ यानी भागम भाग घर की तरफ आता था, एस्केप्ड प्रिजनर। देखे उसने कितने फ्रेज़ को कितनी खूबसूरती से कि जैसे कोई ये स्कूल ना हो कोई कैद खाना हो और वहाँ से जो है कोई फरार होकर जो है वो भाग कर कोई तालब इलम आ रहा है। फ्राइडे नाइट विद टू सॉलिड डेज बिफोर स्कूल अगेन, जुम्मे की जो रात होती थी आगे दो ठोस किस्म की छुट्टियाँ, हफ्ता और एतवार वाज द बेस्ट नाइट ऑफ द वीक, ये हफ्ते की मुझे तो बचपन में सबसे अच्छी रात लगती थी। सैटरडे नाइट और हफ्ते की जो रात होती थी विद स्टिल ए होल डे बिटवीन इट एंड मंडे, और इसके दरमियान में अभी चूँकि
मंडे और इसके दरमियान में भी चूंकि एक पूरे दिन का वक्फा होता था, तो सैटरडे नाइट भी किसी हद तक वाज प्लेजेंट, खुशगवार होती थी इन ए क्वाइट डिफरेंट वे, थोड़े से मुख्तलिफ अंदाज में। संडे नाइट वाज फुल ऑफ द थ्रेट ऑफ मंडे मॉर्निंग, लेकिन ये जो इतवार की रात होती थी उसमें ये बड़ा ख़तरा, ये डर, ये खौफ रहता था कि हो सुबह मंडे हो गई है और हफ्ते का इख्तिताम या वो छुट्टियां दो जो हैं वो ख़त्म हो गई हैं। दिस इज़ वेरी इंटरेस्टिंग डिस्क्रिप्शन ऑफ द फीलिंग्स ऑफ अ यंग स्कूल गोइंग बॉय। बहुत खूबसूरत अंदाज में उसने एक तालब इलम के महसूसात को राइटर ने हमारे सामने पेश किया है। सम ऑफ द इम्पोर्टेंट वर्ड्स फ्रॉम दिस पोर्शन माई डियर स्टूडेंट्स, जैसे बेटे फ्लेवर है, टेस्ट इसका तो आपको वैसे पता है, कहते नहीं इसका ये इस आइसक्रीम का फ्लेवर ज़रा भाई दूसरी से मुख्तलिफ है, ये वो वाला फ्लेवर। एस्केप्ड, रन अवे, मफरूर, प्रिजनर, कैप्टिव, कैदी, मुजरम, थ्रेट, डेंजर, खतरा, खबरदार करना किसी को। डियर स्टूडेंट्स, इन द इंट्रोडक्टरी पोर्शन ऑफ दिस एसे एज यू हैव सीन, द राइटर हैज डिटेल्ड हिज पर्सनल फीलिंग्स ऑफ बीइंग somewhat disgusted with the heavy school work as a child. बचपन के जो उसके बेटे महसूसात हैं शुरू में, उसने उनको बयान करने के बाद अब वो थोड़ा सा जो हिस्सा जो है वो जो छुट्टियों की खुशियां हैं कि छुट्टियां किस किस्म की होती थी, इनको अब वो मुख्तलिफ हिस्सों में बांट कर आपसे शेयर करेगा कि बचपन में हमें जो है ना स्कूल डेज में किस तरह की छुट्टियां हुआ करती थी। अगर जो उसने पहले ही शुरू कर दिया, आपको पता है पिछले पोर्शन से आपको डिटेल बताना कि फ्राइडे नाइट वाज द मोस्ट रिलिजेबल नाइट ऑफ द वीक, तो अब आगे जो है इन छुट्टियों की थोड़ी सी डिटेल देने के बाद वो फिर जो है वो हमें अपने मजमून के कंक्लूजन की तरफ लेकर चलेगा। समटाइम्स देयर वर अनएक्सपेक्टेड रिस्पाइट्स, कभी कभार स्कूल में गैर मुतवक्के वक्फे आ जाते थे, छुट्टियां आ जाती थी, रिस्पाइट, ब्रेक को कहते हैं बेटे, छुट्टी को कहते हैं। ए हाफ हॉलीडे, आधे दिन की छुट्टी, टू लेट अस अटेंड अ फुटबॉल मैच, कि हमें स्कूल इजाज़त दे देता था कि स्कूल में एक फुटबॉल मैच हो रहा है तो वो देखें, उसको अटेंड करें। विच सम अनफोर्सीन सिरकमस्टेंसेस हैड कॉज टू बी कैंसल्ड, जिसको कुछ नामालूम वजूहात की बिना पर, हालात की बिना पर जो था वो कैंसिल कर दिया गया था, वाज कैंसल्ड द प्रीसीडिंग सैटरडे, पिछले हफ्ते, तो गुज़श्ता हफ्ते नामालूम वजूहात की बिना पर कोई मुलतवी होने वाला फुटबॉल मैच देखने की इजाज़त दे दी जाती थी, तो आधे दिन की छुट्टी ये मिल जाती थी कभी कभार। लेकिन ये और द सडन डिसमिसल ऑफ स्कूल एन आर आर टू बिफोर द यूजुअल टाइम, या मामूल के वक्त से एक या दो घंटे कबल स्कूल को क्लोज कर देते थे, बंद कर देते थे यकदम, बिकॉज ऑफ सम अनएक्सपेक्टेड क्राइसिस और सेलिब्रेशन, किसी तरह की कोई तकरीब होनी है सेलिब्रेशन, या कोई क्राइसिस आ गया है, कोई गैर मुतवक्के क्राइसिस आ गया है, क्राइसिस से मुराद है कोई हंगामी हालात हो गए हैं, बिजली बंद हो गई है मसलन, तो और कोई मुतबादल इंतज़ाम नहीं है तो वो फौरन ऐसे इसको क्राइसिस, पानी का मसला हो गया या और कोई इस तरह, तो एक दो घंटे की छुट्टी यकदम। बट दीज वर फ्यू एंड फार बिटवीन, लेकिन ये जो गैर मुतवक्के छुट्टियाँ होती थी, रिस्पाइट्स होती थी, ब्रेक्स होती थी, छुट्टी तो इसे नहीं कहेंगे, रिस्पाइट्स कहेंगे, रिस्पाइट छोटी ब्रेक को कहते हैं, शॉर्ट ब्रेक को, तो ये बहुत ही कामयाब होती थी, कभी कभार शाज़ो नादर होने वाली, फ्यू एंड फार बिटवीन बेटे इडियम है। वंस ए टर्म वी हैड द एनुअल मिड टर्म हॉलीडे, एक सेशन के दौरान, एक तालीमी दौरानिए के दौरान हमें जो था पूरे साल के अंदर हमें एक मिड टर्म हॉलीडे मिला करती थी दरमियान में, यानी जब सेशन का मिड आ जाता था तो वहाँ एक छुट्टी कभी कभार ये मिल जाती थी, ए मंडे ऑफ, कभी कभार सोमवार को छुट्टी होती थी, विच मेड ए लग्जूरियसली लॉन्ग वीकेंड, तो बड़ा ही पूरा सैश अंदाज में लग्जूरियसली हमारे लिए ये वीकेंड जो था ना बड़ा तवील हो जाता था। बट इट सीम्ड टू गो जस्ट एज फास्ट एज ऑर्डनरी वीकेंड्स, लेकिन बहसीत तालब इलम ये ऐसे ही लगता था कि उतनी तेज़ी से गुजर गया है जितना कि गुज़श्ता वीकेंड जो था वो गुजरा था। एंड ओकेजनली इन विंटर, और कभी कभार वक्तन फवक्तन सर्दियों में छुट्टी मिल जाती थी, इफ़ देर हैड बीन ए कंटिन्यूस हार्ड फ्रॉस्ट फॉर सम डेज, अगर मुसलसल जो है वो मुसलसल कोई सख्त किस्म की सर्दी पड़ती थी, धुंध पड़ती थी,
बर्फबारी होती थी कुछ दिनों तक, तो फिर सर्दियों में कभी कभार एक आध छुट्टी मिल जाती थी। वी वुड गेट ए होल डेज स्केटिंग हॉलीडे, तो हमें बर्फ़ पर फिसलने के लिए स्केटिंग, बर्फ़ पर फिसलने के लिए कभी कभार स्कूल वाले जो थे वो कहते थे जाओ भाई आ जाओ बच्चों जाके ना बर्फ़ से खेलो। तो ये इस तरह की भी छुट्टियाँ जो थी गैर मुतवक्के छुट्टियाँ, जिन्हें मुसन्निफ़ ने अनएक्सपेक्टेड रिस्पाइट्स का बेटे नाम दिया है। ये छोटे छोटे ब्रेक्स जो थे ये भी कभी कभार हमें एक नेमत के तौर पर बचपन में स्कूल बॉय के तौर पर मुयसर आ जाया करते थे। डियर स्टूडेंट्स, सम इम्पॉर्टेंट वर्ड्स फ्रॉम दिस पोर्शन ऑफ द लेसन। अनएक्सपेक्टेड, गैर मुतवक्के, अनफोर्सीन, रेस्पाइट्स, ब्रेक्स, हॉलीडेज, अनफोर्सीन वही अनएक्सपेक्टेड के मानी में, प्रीसीडिंग गुज़श्ता, प्रीवियस, डिसमिसल नोटिस क्लोज के मानी में किसी चीज़ को ख़त्म कर देना, डिसमिस कर देना, क्राइसिस कोई डिज़ास्टर आ जाता था, लग्जूरियसली, लेवशली बड़े पुरसाइश तरीके से, ओकेजनली कभी कभार, ऑन इरेगुलर ओकेजंस, इरेगुलरली जिसे आप कहते हैं। डियर स्टूडेंट्स, थैंक यू वेरी मच फॉर पार्टिसिपेटिंग इन दिस सेशन ऑफ योर्स। इंशाल्लाह वी विल मीट इन द नेक्स्ट सेशन। टिल देन इट इज़ अल्लाह हाफिज़।